हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे को नए वीडियो में। तो आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ कि आप अपने किसी भी वीवो वाले फ़ोन में आपको अपना कैसे डिफ़ॉल्ट सिस्टम रिंगटोन आप कैसे सेट कर पाएंगे। तो गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो आपको अपने वीवो वाले फ़ोन में डिफ़ॉल्ट सिस्टम रिंगटोन को सेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा। आपको सेटिंग्स ओपन कर लेनी है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो यहाँ पे क्लिक करके स्क्रॉल करना है, देखने को मिलेगा इनकमिंग कॉल रिंगटोन। तो यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पहले मैंने कस्टम रिंगटोन जो है अभी सेट कर रखा है। सेट करने के बाद यहाँ पे अगर आपको डिफ़ॉल्ट सिस्टम रिंगटोन सेट करना है तो किसी एक पे क्लिक करके आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ पे चेक करेंगे रिंगटोन वीवो वाले फ़ोन का। तो ये सेट हो चुका आपका डिफ़ॉल्ट सिस्टम रिंगटोन। तो इस तरीके से आपको अपने वीवो वाले फ़ोन में डिफ़ॉल्ट सिस्टम रिंगटोन को सेट कर लेना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।